यहाँ पैसे गिरा देती हूँ और अपाहिज होने की एक्टिंग करती हूँ, क्योंकि आज मेरी कंपनी में इंटरव्यू है। देखती हूँ कौन ईमानदार निकलेगा। सुनो जरा। ओ लोग, क्या काम है? तुम मेरे पैसे उठा के दे दोगी? ये लो पैसे, चल हट। इन पैसों गैर देती हूँ और अपने पास रख लेती हूँ। तुम ये क्या कर रही हो? मुझे देने की वजह अपने पास क्यों रख रही हो? ज्यादा बोल रही है, तुझे भी गिरा देती हूँ। मैं तो गिर गई। अरे मैया। सुनो, क्या आप ये मदद कर सकते हो खड़े होने में और इन पैसों को देने में? इतने सारे पैसे, एक काम करता हूँ, इन्हें लेकर भाग जाता हूँ। यह तो अपाहिज है, ये मेरे पीछे भाग भी नहीं पाएगी। ये तो मेरे पैसे लेकर भाग गए। मैडम, आप कैसे गिरी हुई हो? चलो मैं आपकी खड़ी होने में मदद कर देता हूँ, और ये शायद आपके ही पैसे हैं। मैं इन्हें इकट्ठे करके आपको दे देता हूँ। ये लीजिए मैडम, आपके पैसे। इनमें से कुछ पैसे आप रख लो ईमानदारी दिखलाने के लिए। नहीं मैडम, मुझे कोई पैसे नहीं चाहिए। बस मैं ये चाहता हूँ, जो मेरी वीडियो देख रहा है वो इस वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले।